अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम जा रहे हैं एक ट्रिप पे। ये हमारा फैमिली ट्रिप था। और हम जा रहे थे बारो इन फर्नेस। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी जो है ना इस ट्रिप को शेयर किया जाए। तो ये ट्रिप तो बहुत मतलब अगर 3 दिन का अगर मैं ट्रिप आपके साथ शेयर करती तो ये वीडियो जो है वो बहुत लेंथी हो जाती। तो मैंने कुछ ब्यूटीफुल से जो है वो क्लिप आप लोगों के लिए जो है वो रिकॉर्ड किए हैं, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अभी आप ये हम रास्ते में ही हैं, तो अभी आप ये व्यू देखें कि माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी ये प्यारी जगह, इतनी प्यारी जगह है कि मैं कहती हूँ कि ये देख के ना अल्लाह पाक की ना कुदरत याद आती है कि अल्लाह पाक ने कितनी प्यारी जो है ना ये दुनिया बनाई है। रास्ते से ही जो है वो मतलब खूबसूरत व्यू शुरू हो जाते हैं कि बर्मिंघम से जो है वो ये 3.5 आवर की जो है वो ये ड्राइव है। तो ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये जो है वो पूरी दुनिया से टूरिस्ट जो है वो यहाँ पे आते हैं। तो चले अब जो है वो मैं बातें ज़रा आज कम करूँगी और आप जो है वो इंजॉय ज़्यादा करना। अभी हम पहुंच चुके थे बीच पे। इसको कहते हैं रुएन हेड बीच। आई डोंट नो कि मैं प्रोनाउंस सही कर रही हूँ या नहीं, तो इसलिए जो है वो मैं ऊपर भी इसका नाम जो है वो लिख रही हूँ, ताकि जो लोग यूके में रहते हैं और वो यहाँ पे विज़िट करना चाहते हैं तो उनको जो है वो कोई मुश्किल ना हो। ये बहुत ही खूबसूरत बीच था, लेकिन आज जो है वो यहाँ पे पानी कम था कि जहाँ तक ये आपको नज़र आ रहा है ना पत्थर, तो यहाँ तक ये जो है वो पानी होता है। लेकिन क्योंकि इतनी ज़्यादा अब ठंड हो चुकी है तो पानी जो है वो बहुत पीछे गया हुआ है। लेकिन हम जो है वो अभी पैदल यहाँ से जाएंगे वहाँ तक जहाँ तक आपको जो है वो ये पानी नज़र आ रहा है। तो ये बहुत ही खूबसूरत जगह थी। समर में मैं कहती हूँ कि ये बेस्ट जगह है अगर आपने विज़िट करना है। तो अब जो है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड थी। अभी आपको जो है वो साउंड भी मैं आपको सुनाऊंगी कि यहाँ पे इतनी तेज़ हवा चल रही थी कि आपको जो है वो इसका साउंड आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। तो ये पत्थर इतने प्यारे थे, पता नहीं अब कैमरे ने जो है वो कैप्चर किया है या नहीं, लेकिन देखने में ये पत्थर इतने खूबसूरत थे। और अभी हम ये सारा चल के ना वहाँ तक जाएंगे जहाँ तक ये पानी है। तो अभी आप जो है वो इसको इंजॉय करें। There's a hello. Be careful. मानो पीछे। Be careful मनाल। अभी हम जा रहे थे नेक्स्ट पॉइंट पे, जिसको कहते हैं पायल कासल आइलैंड। तो आप ये व्यू चेक करें रास्ते में, मतलब कि मैं कहती हूँ कि
ब्यूटीफुल इंतहा है ब्यूटी की यहाँ पे कि ये इतना प्यारा जो है वो ये व्यू है। तो अभी हम वहाँ पे जा रहे हैं तो फिर वहाँ से आपको मैं बताती हूँ। अभी हम जहाँ पे पहुँच चुके थे और इतनी ठंड थी और ये इतना ठंडा पानी था कि आप इसको हाथ नहीं लगा सकते थे। और आपको सामने जो है वो एक कासल नज़र आ रहा होगा, तो यहाँ पे जो है वो फेरी भी चलते हैं और बोट्स भी जिसके थ्रू आप जो है वो उस कासल तक जाते हैं। लेकिन क्योंकि ठंड है और अभी ये वेदर नहीं है, समर में जो है वो बोट्स वगैरह चलती हैं और आपको वो कासल तक लेके जाते हैं और आपको विज़िट कराते हैं। तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। That's a motor. Dad, then we are coming. We said I'll be going on the boat. He said yes. अच्छा जी। तो अभी ये नेक्स्ट डे है और हम जो है वो यहाँ पे आ गए थे। इसको कहते हैं विंडर मैरी लेक। ये जो है वो यहाँ पे इसको डिस्ट्रिक्ट लेक कहते हैं। यहाँ पे बहुत सारी छोटी-छोटी जो है वो दूसरी लेक भी हैं। तो हम रात को यहाँ पे आ गए थे। ये इतनी ब्यूटीफुल जगह है। अगर जो लोग यूके में रहते हैं और वो यहाँ का विज़िट करें, मैं कहती हूँ कि ना यहाँ पे आपको मज़ा आ जाएगा अगर आप एक दफ़ा यहाँ पे आएँगे। तो यहाँ पे जो है ना वो पूरी दुनिया से टूरिस्ट जो है वो यहाँ पे आते हैं। मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि इतने ज़्यादा बसेस यहाँ पे आती हैं लोगों की भर के, जो यहाँ पे 2-3 दिन स्टे करते हैं, इस जगह को जो है वो मतलब इंजॉय करते हैं और फिर जो है वो वापस जाते हैं। तो यहाँ पे जो है वो इंग्लैंड का इसको जो है वो माल रोड कहते हैं, क्योंकि वैसे इंग्लैंड में जो लोग रहते हैं उनको तो पता होगा, और जो नहीं रहते मैं उनको बता दूं कि यहाँ पे जो है वो 6 बजे तक सब शॉप्स, हर चीज़, मार्केट वगैरह हर चीज़ बंद हो जाती है। क्योंकि यहाँ पे जो है वो सिस्टम पाकिस्तान वाला तो है ही नहीं ना कि रात देर तक जो है वो शॉप्स आपकी ओपन हो। कुछ स्टोर हैं जो कि 24 आवर्स के हैं तो वो ओपन होते हैं, पेट्रोल पंप वगैरह हो गए, लेकिन बाकी हर चीज़ जो है ना वो बंद होती है। लेकिन ये जगह यहाँ पे रात तक जो है ना वो शॉप्स ओपन होती हैं, बिल्कुल मतलब हल्ला गुल्ला होता है, लोग होते हैं। हम भी यहाँ पे शाम के टाइम आए हैं और हम रात देर तक जो है वो यहाँ पे इंजॉय करते रहे हैं। यहाँ पे जो है वो शॉप्स ओपन थी खाने पीने की, वैसे लोग जो है वो इंजॉय कर रहे थे। मतलब यहाँ पे जो घूम के ना मुझे वही फीलिंग आई है जैसे हम माल रोड पे मरी पे जो है ना घूमते हैं ना, तो बिल्कुल वैसा ही ये था। और यहाँ पे इतनी रौनक थी, इतना मज़ा था। यहाँ पे समर में तो ना देखने वाला होता है। तो यहाँ पे बस कुछ मैंने जो है वो क्लिप रिकॉर्ड आप लोगों के लिए किया है कि ना मज़ा ही आ गया इस ट्रिप पे। बहुत सारी ऐसी जगह जहाँ पे हम नहीं जा सके क्योंकि हमारे पास जो है वो टाइम बहुत कम था। मंडे से बच्चों की स्कूलिंग थी तो इसलिए हम ज़्यादा स्टे नहीं कर सकते थे, लेकिन इंशाल्लाह हमने जो है वो दोबारा यहाँ पे जाना है कि जो जगह हमारी रह गई हैं जहाँ पे हम नहीं जा सके तो वो इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट टाइम हम इसको जो है वो देखेंगे। तो ये आप व्यू चेक करें कि माशाल्लाह ब्यूटीफुल, बहुत ही ज़बरदस्त जगह थी। यहाँ पे लोग थे, मतलब आप आओ तो आपको ना बहुत ही सुकून फील होता है कि इतनी पुरसुकून ये जगह है और आप जो है वो इंजॉय करते हैं यहाँ पे। तो अभी आप यहाँ पे देखें कि लोग घूम रहे हैं, हालांकि यहाँ पे इंग्लैंड में जो है वो रात को इतनी रौनक कहीं पे भी नहीं होती है, बिल्कुल हर चीज़ जो है ना वो बंद हो जाती है, लेकिन यहाँ तो रात देर तक ही रौनक थी। तो अभी आप ये चेक करें।
अभी हम आ गए थे एक क्रिसमस शॉप पे। वैसे तो यहाँ पे क्रिसमस शुरू होती है तो हर शॉप पे जो है वो क्रिसमस से रिलेटेड हर चीज़ होती है, लेकिन यहाँ पे ये बहुत ही मशहूर शॉप थी जो कि सिर्फ क्रिसमस का ही यहाँ पे सामान था और आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। जब मैं अंदर गई तो पहले मैंने उनसे पूछ लिया कि मैं जो है वो यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकती हूँ, क्योंकि कुछ लोग माइंड भी करते हैं। तो उसने कहा कि हाँ आप कर सकती हैं। तो यहाँ पे ये देखे कि इतना ज़बरदस्त सामान था क्रिसमस से रिलेटेड यहाँ पे, और कुछ भी नहीं था, सिर्फ क्रिसमस का सामान था। और ये शॉप जो है वो वहाँ पे सिर्फ क्रिसमस के टाइम पे ही ओपन होती है, जहाँ पे जो है वो क्रिसमस का सामान होता है और लोग जो है वो यहाँ से बाय करते हैं। और तो बस इसके बाद जो है वो अब हम वापस हमने जाना था, क्योंकि अब जो है वो हमने डिनर करना था। लेकिन आप कहाँ जा रहे हैं? आपने भी नहीं जाना, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। खाना खाने के बाद अभी हमने जाना है फायरवर्क पे, और आपने भी इंजॉय करना है तो अभी आप फायरवर्क इंजॉय करें। और मुझे इजाज़त दीजिए, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको अपनी फैमिली के साथ भी शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अभी आप फायरवर्क इंजॉय करें। मिलते हैं आपसे एक नई व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।